हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक गौरांग में। मैं हूं गोपाल शर्मा। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एक मैकेनिकल कीबोर्ड की। ये HP का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है। इसका मॉडल नंबर है GK320। तो गाइस इसको करते हैं अनबॉक्सिंग। तो आगे की जानकारी के लिए गाइस वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो गाइस करते हैं अनबॉक्सिंग। ये खुल रहा है हमारा। ये पैकिंग बहुत ही हैवी ड्यूटी में है, अच्छी पैकिंग है गाइस। ये इसका लुक बहुत ही मोटी वायर और बहुत ही थिक कीबोर्ड है। साथ में इसके आता है आपको यूजर मैनुअल और बहुत सारे पेपर्स। तो देखेंगे गाइस, ये हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड है। ये इसमें 104 कीज होती हैं। इसमें 104 कीज होती हैं और ये अप टू 50 मिलियन इसका लाइफ साइकिल होता है कीबोर्ड के लिए। काफ़ी अच्छा लुक है इसका, आप देखेंगे तो। और इसका जो कीबोर्ड का वेट है वो 870 ग्राम है और की को प्रेस करने के लिए आपको लगेगा इसका 60 ग्राम का फोर्स। और ये पूरा कलर कीबोर्ड होता है। अभी हमारे पास यहाँ पे सिस्टम नहीं है, वरना भी आपको दिखाते। और 10 मिनट बाद इसका ये कीबोर्ड ऑटोमेटिकली स्लीप मोड में चला जाता है। तो गाइस ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। विद 1 साल की वारंटी में आता है HP का ये, मतलब मैकेनिकल कीबोर्ड। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।